नज़ला ज़ुकाम और ठंड का लग जाना, नाक से पानी तेज़ बहना और छींक के बकसरत आना, शदीद खांसी चाहे बलगमी हो या खुश्क, नाक बंद हो जबकि चीज़ों की बू ना आए, दिमाग बोझल, कुव्वत मुदाफ़त की नहायत कमी और बुखार महसूस हो। रेस्टाक्सवाना में 5 कतरे 1 चम्मच पानी में हफ्तावार नाश्ता से 1 घंटा बाद लें। आर्स एल्ब मर्द टिंचर प्लस यूकलिप्टस मदर टिंचर 10 कतरे थोड़े पानी में सुबह दोपहर शाम लें। नक्सोमी का 200 5 कतरे 1 चम्मच पानी में रोज़ाना रात सोते वक्त लें।